ठंडी की सीज़न आते ही ना तो उसके साथ-साथ बहुत सारी सर्दी, ज़ुकाम, कफ सब कुछ आना स्टार्ट हो जाता है और हमारे छोटे-छोटे जो बच्चे होते हैं ना वो भी बीमार होने लगते हैं, इवन हम बीमार होने लगते हैं। तो ये उसी तरह की होम रेमेडी है जो आप रेगुलर बेसिस पे अपने बच्चों के साथ कर सकते हो। मेडिसिन के साथ-साथ भी आप ये चीज़ दे सकते हो। तो यहाँ पे मैंने हल्दी ली है, अदरक लिया है और थोड़ा-सा हनी हम ऐड करेंगे विद सम अमाउंट ऑफ लेमन जूस, उसके कुछ ड्रॉप्स आप ऐड कीजिए और काली मिर्ची का पाउडर इसमें ऐड कीजिए। अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा थोड़ा-थोड़ा, जिस हिसाब से आपका बच्चा एज में है। तो ये मैं 8 टू 9 ईयर के बच्चे के लिए बना रही हूँ, उसको 2 टाइम आप दीजिएगा, सुबह और शाम।